हेलो दोस्तों, मैं आज आपको ग्रिलिंगटस-Dx कफ सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसको किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। दोस्तों, आपके गले में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, सीने में कफ जम गया, आपको बहुत ज़्यादा ड्राई कफ हो रहा है, नाक से पानी आ रहा है, छींक हो रहा है, आपके गले में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया है, ये बहुत ज़्यादा आपको ड्राई कफ हो रहा है, सूखा खांसी हो रहा है, इस कंडीशन में ग्रिलिंगटस-Dx कफ सिरप यूज़ किया जाता है। दोस्तों, इसको यूज़ कैसे करेंगे। 10 ml दिन में 3 बार यूज़ करेंगे, सुबह, दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद यूज़ करना है। दोस्तों, इसको खाने के बाद पानी नहीं पीना है। दोस्तों देखिए, दोस्तों ऐसा ही एक कांच के बोतल में आता है, 100 ml कंटेंट रहता है। उसका प्राइस देख लेते हैं कितना रुपीस पड़ता है। दोस्तों 100 ml को 126 रुपया पड़ रहा है।